अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह गोट फार्म में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में मैं कुछ नायाब बकरे लाया हूँ जो कि 2 दांत, 4 दांत और 6 दांत पे हैं और इस साल कुर्बानी के लिए तैयार हैं। तो जिन भाइयों को भी रिक्वायरमेंट है वो दिए हुए नंबर पे अपनी बुकिंग करा सकते हैं और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।